أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أستغفر الله أستغفر الله الذي لا إله إلا لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم وآله وصحبه اجمعين. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں عزیزوں، بہت مختصر سی گفتگو کرنی ہے، اللہ کرے کوئی اچھی بات کہنے کی توفیق ملے، مجھے آپ کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا ہو. جس کام کے لیے ہم جمع ہوتے ہیں وہ اصلاح ہے، کہ ہماری سب کی اصلاح ہو جائے. آپ کی طرح میں بھی محتاج اصلاح. ہمارے حضرت شیخ و تفسیر امام الاولیاء حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، انسان قبر کے گڑے تک اصلاح کا محتاج ہے، کسی وقت مستغنی نہیں ہو سکتا. شیطان نفس سے مقابلہ موت تک جاری رہتا ہے، کبھی یہ گرانے گا کبھی وہ گرانے گا. اس لیے اصلاح کا جو معاملہ ہے یہ موت تک بحال ہے ہر شخص کے لیے. وہ اپنے آپ کو کبھی بھی مستغنی نہ سمجھے کہ بس میں ایسے مقام پر پہنچ گیا ہوں، اب مجھے کوئی سمجھانے والا سمجھائے نہیں، میری کوئی اصلاح کوئی نہ کرے، بس جو ہونا تھا میں ہو چکا ہوں. کبھی ایسی خام خیالی کا شکار نہ ہو. بعض اوقات خود کو سمجھ نہیں آتی کہ میرے اندر کیا خرابیاں ہیں، اور یہ اللہ کی صحبت سے سمجھ آتی ہے کہ یہ چیز میرے اندر یہ خرابی ہے. بلکہ ایک اور بات اس سے بڑھ کر، جن چیزوں کو میں اپنے لیے خوبیاں سمجھتا رہا وہی خرابیاں ہیں، جن چیزوں کو میں کمالات خیال کرتا رہا وہ کمالات کی بجائے روحانی بیماریاں ہیں. صحبت شیخ سے یہ سمجھ آتی ہے بات. صوفی اکرام لکھتے ہیں، ہمارے حضرت علوی رحمۃ اللہ بھی فرماتے ہیں کہ روحانی امراض کا علاج صحبت شیخ کے علاوہ کسی شے میں نہیں. روحانی بیماریاں صحبت سے ختم ہوتی. اور آپ کو پتا ہے سب سے اونچی صحبت، سب سے زیادہ اثر انداز صحبت وہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی صحبت اختیار کرنے والے ایک لمحہ میں وہاں پہنچ جاتے تھے. ہزاروں سال اولیاء قطب ابدال غوث منت کر کے بھی نہیں پہنچ سکتے ایک لمحہ کی صحبت. جنہوں نے آفتاب نبوت کے سامنے بیٹھ کے فیض حاصل کیا ہے، حضور کی صحبت سب سے زیادہ مفید اور بڑی ہے. آپ اسے اندازہ کریں گے، ایک شخص گھر سے نکلا ایسا گناہ کرنے کے لیے کہ جس سے بڑا گناہ نہیں ہو سکتا. ہاتھ پہ ننگی تلوار ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے علاقے سے نکلا ہے، پیغمبر کے قتل سے بڑھ کر کوئی گناہ نہیں. سب سے بڑی معصیت گناہ اللہ کی نافرمانی، اللہ کے نبی کو قتل کرنا ہے. یہودی ملعون
अंबिया को कत्ल करते रहे और कत्ल करके फखर करते रहे। ये नहीं कि बेसमय थे, वो नबी को पहचाने नहीं, कहते नबी है फिर भी कत्ल किया। फसरी लिखा है कि एक मौके पर यहूदियों ने एक दिन में 43 नबियों को कत्ल किया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आलमगीर नबी है ना, आपकी नबूवत तो सबके लिए है। उस जमाने में छोटे छोटे इलाकों में नबी आया करते थे। 43 नबियों को एक दिन में कत्ल किया, 70 सहाबा खड़े हुए उनके, ऐसा न करो, उन 70 को भी शहीद कर दिया। ऐसी बदबख्त कौम है। कुरान पाक ने उनकी खराबियों में इस खराबी को खास तौर बयान किया, इसलिए ये खराबी बहुत बड़ी खराबी है। नबी का कत्ल करना, इससे बढ़कर गुनाह नहीं कोई। ऐसे बड़े गुनाह के लिए एक साहब निकले हैं, तलवार हाथ पे पकड़ी हुई है। किसी ने पूछा कि कहाँ जा रहे हो, बहादुर बहुत थे, डर वर किसी का नहीं था, साफ कह दिया हंस मोहम्मद को कत्ल करने जा रहा हूँ। उसने कहा कोई अकल की बात करो, अपने घर को जाकर देख, तेरा बहनोई उनका गुलाम बन गया, तेरी बहन मुसलमान हो चुकी, तू कत्ल करने जा रहा है। जो गुस्सा चढ़ा हुआ था वो उधर को रोक हो गया, अपनी बहन के घर चलेगी, जाके उनकी पिटाई कर दी, बेचारी को जख्मी कर दिया। लेकिन हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक सोबत का जो असर था वो दुनिया में कोई ताकत खत्म नहीं कर सकती थी। बहन ने ये बात कही है, उमर तू समझता है कि हमारा ईमान छीन लेगा, जान तो ले सकता है, मेरा ईमान नहीं छीन सकता। जिस बाप का तू बेटा है, खताब का उसकी मैं बेटी, कुछ इस अंदाज से उठू गई कि जनाब ये साहब जो थे दिल में कुछ और आ गया, तो अच्छा मुझे उनके पास ले जाए। हजूर दारे अकदम में थे, उसको वहाँ पहुँच गए, दरवाज़ा खटखटाया, सहाबा ने देखा कि उमर आए हैं, बड़े बहादुर बहुत बड़े दुश्मन थे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, डर के की तलवार लिए खड़ा है, गड़बड़ करेगा। सैयद शहदा सैयद हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु थे, चचा भी वहाँ मौजूद थे, उन्होंने फरमाया परवाह ना करो, आने दो, अगर छीनिए से आया तो बहुत अच्छी बात है, वरना इसकी तलवार होगी इसका सर होगा। चुनाचे आए, दरवाज़ा खोल दिया गया, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत पकड़ के यूं झटका, गिरे, सारी नखब और सारा दिमाग की खराबी थी एक मिनट में अल्लाह ने उसे पाक कर दिया। हुजूर की सोबत का ये असर, हुजूर की सोबत से फिर क्या मिला, हुजूर की सोबत से ये मुकाम मिला। हुजूर ने फरमाया आसमानों पर कोई फरिश्ता नहीं जो उम्र की इज्जत न करता हो, जमीन पर कोई शैतान नहीं जो उम्र से खौफ न खाता हो। फरमाया जिस रास्ते पर उम्र चलता है, जिन शयातीन वो रास्ता छोड़ देते, हम जब चलते हैं ना, सौ सौ शैतान हमारे साथ चलता है, शैतानों को पता है कि इनको बहकाया जा सकता है। उम्र को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत की बरकत से ऐसा मजबूत दीन, ऐसी मजबूत रूहानियत नसीब हुई है, शयातीन आलम जहाल की शयातीन उनसे खौफ सता है। अल्लाह ये हजूर की सोबत का असर था, किस काम के निकले थे और किस मकाम पर पहुंचे। यह भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो उमर नबी होती। नबूवत का दरवाज़ा बंद है, सैयदा ईसा अलैहिस्सलाम आसमानों से उतरेंगे, वो नबी है,
लेकिन हुजूर पर कोई नबी पैदा नहीं होगा और वो ईसा रसल उतर कर भी नबूवत जारी नहीं करेंगे, हुजूर की नबूवत शरीयत पर अमल करेंगे। जिस तरह हुजूर ने नमाज पढ़ी है वैसी पढ़े, जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमाल है वही इख्तियार करें और लोगों को वही सिखाएंगे, गोया कि हुजूर के उम्मती बन के उतरेंगे। कोई नबूवत का दावा करे, उम्मत के सारे उलमा, सारे मुहद्दिसीन, सारे मुफस्सरीन, तमाम औलिया, सारी उम्मत मुस्लिमा उसको काफिर कज़्ज़ाब और दज्जाल समझती है। हुजूर ने फरमाया कज़्ज़ाब और दज्जाल है, नबूवत का दावा करे। ये अल्फाज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, कज़्ज़ाब और झूठ बोलने वाले, पंजाबी पढ़ ले दर्जे का झूठा पंजाबी तर्जमा कर, दज्जाल बहुत बड़ा फरेब देने वाला फरेबी। तो नबूवत चूंकि नहीं है, अगर नबूवत होती तो मेरे बाद उमर नबी होता, बहुत बड़ी शहादत है नबूवत की। और एक तारीफ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फारूक आलम की ऐसी फरमाई है कि कमाल ही कर दिया। अगर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप भी कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं कहते कि जिधर हक होता है उम्र उधर होता है, ये भी बहुत बड़ी तारीफ थी कि उम्र हमेशा हक के साथ होते। लेकिन हुजूर ने अजीब अंदाज से तारीफ फरमाई, फरमाया उम्र जिधर होता है हक उधर हो जाता है। कितनी बड़ी तारीफ है, उम्र जिधर होता है हक उधर हो जाता है। ये हुजूर की सोहबत का असर है। सबसे ज्यादा इस्लाम की शाद फारूक आलम ने की, 22 लाख मुरबा मील तक इस्लाम फैलाया, फतूहत की, 24,000 मस्जिदों की तामीर की है, 24,000 मस्जिदों की तामीर की है। एक ईंट को मस्जिद में लगा दे इंशाल्लाह बख्शिश हो जाएगी। फतूहत का सिलसिला खुलफा राशिदीन के दौर में जितना फारूक आलम के दौर में हुआ किसी के दौर में नहीं हुआ। वैसे दरमियान एक बात याद आ रही, भूख लगी हुई वाले को बोलना बड़ा सोहबत सही है और बात जो तवज्जो हो गई। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के शागिर्दान-ए-इज़्ज़त, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरबियत याफ्ता सहाबा किराम बहुत सी सिफात के मालिक थे, लेकिन जिस सिफत के साथ मौसूम हुए वो सहाबी है। हुजूर के सहाबा ताजुर्गुजार भी थे, बहुत से इल्म वाले भी थे, मुबल्लिग भी थे, दाई भी थे, मुहद्दिस भी थे, मुफस्सिर भी थे, लेकिन जो उनका लकब पड़ा है वो सहाबी रसूल है, जिस पे इशारा है कि इनकी जिंदगी में इंकलाब पैगंबर की सोहबत से आया है। तो जिसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत हासिल हो गई, तमाम उलमा का इत्तेफाक है वो दुनिया भर के औलिया से ज्यादा मुकाम रखता है। कुछ बेवकूफ लोग जिन्होंने अकल के पीछे लाठी उठाई हुई है,
وہ یزید اور سیدنا حسین کا مقابلہ کر دے. اور فیصلہ کرنا بڑا آسان ہے, یزید نہ صحابی ہے نہ اچھا تابعی ہے نہ اچھا انسان ہے, شرافت سے خالی ہے, ظلم کی داستان اس کے مشہور ہے, مدینہ پر امت پر کیے ہوئے ظلموں کا کوئی ذمہ دار ہے, اور سیدنا حسین رضی اللہ عنہ نواسا رسول ہی نہیں, اگرچہ حضور کا نواسا ہونا یہ بھی اتنا بڑا شرف ہے کہ عرش کو چھوتا ہے, حضور کا صاحبزادہ ہونا, حضور کا نواسا ہونا یہ بھی بہت بڑی عزت ہے. کیوں جی, ہے کہ نہیں؟ جتنی مرضی کوئی عبادت کر لے, ریاضت کر لے, محنت کر لے, حضور کا بیٹا بن سکتا ہے؟ کوئی حضور کی بیٹی بن سکتی ہے؟ کہ حضور کا نواسا پوتا بن سکتا ہے؟ یہ ایسی شرافت ہے جس تک کوئی پہنچ نہیں سکتا. یہ ہونا نواسا رسول یہ بھی بہت بڑی نسبت اور بہت بڑا اعزاز ہے. سبحان اللہ. یزید نہ صحابی ہے نہ کوئی شریف انسان ہے, بلکہ بے شمار قتلوں کا ذمہ دار ہے. سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کو اور خاندان نبوت کو کربلا میں گھیر گھیر کے اس کے گورنر نے اور اس کی فوجوں نے ان کو شہید کیا, ان کے خاندان کو شہید کیا, شیر خان بچوں کو شہید کیا, شیر خان بچوں کو, دودھ پینے والے بچوں کو, انتہا کرتی ظلم کی. حکومت وہاں یزید کی ہے. سوال یہ ہے کہ یزید نے ان قاتلوں سے کیا سلوک کیا؟ ان کو پھانسی پہ چڑھاتا, ان کو معطل کرتا, ان کو سزائیں دیتا؟ ہو سکتا شاباش تو دی ہو, کسی کو سزا نہیں دی. اس لیے قتل حسین سے یزید بری نہیں ہے, اس کا ذمہ دار ہے, یہ قتل اس کے سر ہے. مدینہ شریف پر اس خبیث نے حملہ کیا, بہت قتل عام کیا, بے گناہ عزتیں لوٹی, کئی دن مسجد نبوی میں جماعت نہیں ہو سکی, پچھلے بہت بنے اس کیا کئی دن جماعت نہیں ہوئی, نہ امام نہ مقتدی, لوگ ڈرے ہوئے گھروں میں سہمے رہے. سیدنا سعید بن مسیب ایک بزرگ ہیں, صحابی کے بیٹے ہیں, صحابہ کے شاگرد ہیں, وہ مسجد سے نکلتے تھے کسی حال میں بھی, تمام لوگ گھروں میں اور وہ مسجد میں رہے اتنوں میں بھی. فرماتے ہیں نہ کوئی امام تھا, نہ کوئی مقتدی تھا, نہ کوئی جماعت تھی, نہ کوئی اذان تھی, نہ کوئی اقامت و تقریب تھی, لیکن میں مسجد نبی میں تھا اور میں اپنے ان کانوں سے روضہ اطہر سے اذان کی آواز سنتا رہا. تو بہرحال یہ مدینہ پر حملہ اور یہ ظلم یہ بھی یزید کے سر ہے. اور جن خبیصوں نے حضرت سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کیا, بے شرموں نے, کتابیں پڑھ کے دیکھیں ان کا انجام نہایت شرمناک, تباہی اور ذلت ان کے پلے میں پڑی. ایک دفعہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے, کسی نے کہا کہ قاتلان حسین رضی اللہ کا برا حشر ہوا ہے, برے انجام تک پہنچے ہیں. ان میں ایک شخص بیٹھا تھا کہ میں کہہ رہا تھا میں قاتلان حسین میں شامل تھا, مجھے تو کچھ نہیں ہوا. راوی کہتے ہیں وہ اٹھ کے گیا گھر میں, کوئی چراغ جلتا ہوا ٹھیک کرنے لگا, اس کو آگ لگی, میں نے جا کے دیکھا کوئلہ بن چکا تھا. بہت برا حشر ہوا ہے جنہوں نے سیدنا حسین کی توہین کسی درجے میں بھی کی رضی اللہ. اس لیے ہمارا اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے سیدنا حسین نواس رسول بھی ہے, خاندان نبوت کے چشم و چراغ ہے, سیدہ فاطمہ کے وہ صاحبزادے ہیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ان سے پیار ہے,
ہے کہ نہیں؟ حضور نے ان کو زبان چسائی ہے، ان کے ہونٹوں کے بوسے لیے ہیں، ان کی گردن کے بوسے لیے ہیں۔ حضور علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں، سجدے میں گئے، حسین بہت چھوٹے تھے، حضور کے اوپر چڑھ گئے۔ حضور نے اس خیال سے کہ حسین گر نہ جائے سجدے کو لمبا کر دیا۔ حضور کے کندھوں پہ سواری حسنین کی بہت مشہور، ایک دفعہ ایسے ہی آپ کے کندھوں پر سوار تھے صاحبزادے، تو ایک صحابی نے غالب صدیق اکبر نے فاروق اعظم نے کہا، یا رسول اللہ اس کی سواری تو بہت اچھی ہے۔ حضور جو سواری بنے تو حضور سب سے اچھے ہیں۔ کہا حسین کی سواری تو بہت اچھی ہے، پر میں تم دیکھ لے نہیں سوار بھی بہت اچھا ہے۔ حضور نے خود ان کے اچھے ہونے کی گواہی دی۔ اس گمراہی کا کبھی شکار نہ ہو کہ یزید کو سیدنا حسین کے مقابل لایا جائے۔ امت نے، امت کے صحیح علماء نے تین موقف اختیار کیے یزید کے بارے میں۔ ایک موقف یہ ہے کہ یزید کافر ہے، لعنتی ہے، اس پر لعن کرنا جائز ہے، پر جاہلوں کا موقف نہیں، عالموں کا، مفسرین کا، محدثین کا موقف ہے۔ دوسرا قول یہ ہے کہ ہم اس کو لعنتی اور کافر تو نہیں کہتے لیکن فاسق فاجر ہے، اللہ کا نافرمان ہے، اس کی تعریف کرنا جائز نہیں۔ دوسرا موقف یہ ہے۔ تیسرا موقف بعض لوگوں نے توقف کیا، توقف کا معنی خاموشی اختیار کی ہے۔ ہمارے اکابر علماء دیوبند یزید کو فاسق فاجر سمجھتے ہیں۔ حسن نوتوی دیوبندیوں کے امام ہیں، امام ربانی مرشد گنگوہی علماء دیوبند کے اکابر میں بڑے، دونوں لکھا ہے یزید پلید۔ پلید کا بیان ہوتا ہے اور بولو، اور پلید کا معنی بہت اونچی شان والا، بولو ناپاک۔ تو ناپاک آدمی سیدنا حسین کے مقابل میں آ سکتا ہے؟ حضور تو فرماتے ہیں حسن حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں، کہاں یہ اعزاز اور کہاں یہ ناپاکی۔ اللہ، مجھے ویسے پلید کے لفظ ایک بات اور یاد ہے، لطیفہ ہے۔ چیزیں باتیں میں ہمارا مدرسہ ہے تجوید القرآن، حضرت پیر جی عبد الطیف رحمۃ اللہ علیہ، پیر جی صاحب کی وفات پر ان کے بیٹے پیر جی عبد المجید بہت پڑھے، وہ بھی بزرگ تھے، عالم تھے۔ ایک لڑکا ان کی خدمت کرتا تھا، جیسے تعلیم خادم ہوتے اور بڑی خدمت کرتا تھا۔ حضرت کا تکیہ کلام تھا کم وقت، کم وقت ادھر آ، کم وقت یہ کام کرنے، کم وقت پڑھی لے آنے، کم وقت روٹی لے آنے، وہ کم وقت کہہ کے اس کو بلاتے تھے، محبت سے۔ ویسے ہی وہ بےچارا سیدھا سا تھا، اس کو پتہ نہیں کم وقت کیسے کہتے۔ ایک دن مولا ارشاد صاحب کے پاس چلا گیا، مولا ارشاد اسی وقت سے استاد تھے، کہا استاد جی مجھے پیر جی صاحب کم وقت کہتے ہیں، اس کا کیا معنی ہے؟ کہا تھا تجھے بڑا اونچا مقام دیتے ہیں، کام کا مانا تو انہوں نے کام بہت کرنا اور تیری خدمت خوش بہت ہے، وقت میں نصیبہ جن کام کرنے کی وجہ تیرا نصیبہ قسمت بہت اونچی ہے۔ یہ مانا مولا شاہ صاحب نے کیا، بچہ بڑا خوش ہو گیا کہ مجھے پیری سے بچہ سمجھتے۔ پیری صاحب نے ایک دن بلایا کم وقت ادھر آ، کہنا پیری صاحب میں تو بنا جا رہا کم وقت تو سی یزید کو علماء پلید کہہ رہے ہیں، ناپاک کہہ رہے ہیں، اور تم اس کو سر پہ چڑھاتے ہو۔ اللہ پاک گمراہی سے بچائے۔ سیدنا حسین کے مقابل یزید کو لانا بہت بڑی گمراہی ہے۔ وہ نواس رسول بھی ہے، وقت کی روحانی علمی سیاسی شخصیت بھی ہے۔ لوگ کہتے صاحبزادہ ہی تھے نا جی، لیکن سوچو صاحبزادہ کس کے تھے؟ اللہ کے رسول کے صاحبزادہ ہے، فاطمۃ الزہرا کے صاحبزادہ ہے، تو جنتی عورتوں کے سردار ہیں۔ لیکن صاحبزادہ ہی صرف نہیں تھے،
सैयदना हुसैन की उम्र 55 साल थी, कितने साल, 55 साल उम्र थी उस वक्त की। बहुत बड़ी सियासी रूहानी इल्मी शख्सियत है सैयदना हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु, जब शहीद हुए हैं। सिर्फ नवासा नहीं थे, अगर तो मैं कह रहा हूँ कि नवासा होना भी बहुत बड़ा शरफ है, मामूली नहीं है। इसलिए हमारा अकीदा है तो कोई नस्बत ही नहीं यजीद को सैयदना हुसैन से। यजीद हजरत हुसैन की यूदों की खाक के बराबर भी नहीं है। करोड़ा रहमत सलवात बरकात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल औलाद सैयदना हुसैन पर नाज़िल फरमाए। तो बहर मैं अर्ज़ कर रहा था कि सोहबत बड़ी चीज़ है, ख़ासतौर सोहबत रसूल। सैयदना हुसैन को जिस तरह वो आपके घर के बच्चे हैं, इस तरह सोहबत रसूल भी हासिल है, वो सहाबी और सोहबत भी बड़ी प्यारी। हाँ जी, किसी ने किस तरह फैज़ हासिल किया है, बचपन से हजूर के कंधों पर बैठ कर, हजूर के सीने पर बैठ के, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे खेल किया है, बहुत प्यार किया है, मोहब्बत की है। और ये भी फरमाया कि अल्लाह मियाँ जो हसन हुसैन से मोहब्बत करे, आप उससे मोहब्बत करो। ये मोहब्बत की तरगीब क्या बताती है कि सैयदना हुसैन सैयदना हसन हजूर के नज़दीक क्या है। इसलिए यदि जैसे लाखों सैयदना हुसैन के जूते की नोक पर कुर्बान किए गए, कोई उनकी हैसियत नहीं है। हमारा काबिल उलमाए दुर्बत का यही मसलक है। तो मैं आज कह कि हम इस्लाह के लिए आते हैं, तो इस्लाह में जिस तरह ये ज़रूरी है कि अच्छी सोहबत में बैठो, शेख की सोहबत में बैठो, बार बार आओ जाओ, जिक्र अज़कार की पाबंदी करो, उसके साथ साथ एक ज़रूरी हिदायत है, अगर आप सुने तो मैं अर्ज़ करूँ। तो बैठे सुनो, वो तो और क्यों करोगे, एक बड़ा कमाल है। अगर आप इतना लंबा नहीं है, अभी छोटा सा है। अल्लाह, मैं चाहता हूँ कि इस इस्लाह के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है उसमें ख़ास चीज़ है, जिसकी तवज्जो लोगों कम होती है उधर तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। वो ये है कि सूफिया लिखते हैं, उलमा लिखते हैं कि इस रास्ते में फैज़ हासिल करने के लिए, इस्लाह पाने के लिए, अल्लाह की अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हासिल करने के लिए ज़रूरी है तफवीज़, ते फे ये स्वाद। कच्ची वालों के लिए हमारे यहाँ जोड़ों में सहूलत वही है, इसलिए कच्ची वाले परेशान ना हो। तफवीज़, तफवीज़ का माना होता है स्पर्द करना, मुरीद अपने आप को अपने शहर स्पर्द, स्पर्द करने क्या मतलब है, जो वो कहे वो करे, जिस तरह वो चलाए उस तरह चले, अपना ख्याल अपनी राय अपनी मर्जी छोड़ दे। अगर इसमें अपनी मर्जी चलाता रहा तो ये इस्लाह का मकसद हासिल नहीं हो गया। मुश्किलात पेश आएंगी, महरूमी का शिकार हो जाएगा, अपना ख्याल छोड़े या बैत ही ना करें। अगर बैत की है तो उसके बाद शेख की बात माने और मुकम्मल सुपुर्दगी करें कि मेरी कोई राय नहीं है, जिस तरह आप चलाएंगे मैं चलाऊंगा। आज ये जोर कुमार मुफसा दर्श दे रहे हैं, उसे बयान कर रहे हैं कि लिखा हजरात ने कि मुरीद पीर के सामने ऐसा है जैसे मैयत गुसल देने वाले के सामने, मैयत को गुसल दिया जाता है, मैयत से पूछ पूछ कर गुसल देते हैं कि अब तेरे हाथ धो दे जी, अब तेरे पाँव धो दे, अब तेरा चेहरा धो दे। जब वो कहता है तेरा चेहरा अभी ना धो भी, मेरे हाथ साफ नहीं, हाथ साफ करो, कहता है वो जिस तरह गुसल देने वाला चाहता है वैसे गुसल देता है। तो मुरीद की हैसियत शेख के आगे ऐसी है, इसलिए अपनी राय छोड़े, जो वो कहे वो करे। एक बात आपको सुनाऊं जो आपके समझ में कम आएगी, कह देता है हजरत अफजल सूफी मोहम्मद इकबाल साहब रहमतुल्लाह, जो जन्नत अल-बकी में दफन है, शेखुल हदीस मोहम्मद ज़करिया के बड़े खुलफा में से है। वे एक जगह एक साहब को बैत कर रहे थे,
तो उसको सबक बताया। वो सिलसिला चिश्तिया के विरुद्ध थे। सिलसिला चिश्तिया में 12 तस्बीहात कराई जाती है। फारसी में कहते दवाजदा तस्बीहात, दवाजदा का माना होता 12, जिसको आप लोग टवैलम कहते हैं, पतन क्या कहते हैं, कैसे 12 तस्बीहात। वो है वो 13, कितने हैं 13 है, लेकिन उसको 12 तस्बीहात इसी नाम से मशहूर है। तो हसन साहब कह रहे देखो है 13, लेकिन शेख कहता है 12। इस तरह शेख जो कहे बांधना है, जिस तरह तुम शेख के कहने पर 13 को 12 कहते हो, वो रात को दिन का तो वह देनी है। इतना इनकियाद होगा तो फैज होगा। वो समझ आई, शेख पहले देख के पकड़ो, कोई मलंग ना हो जो तुम गलत नाशे पर डालते हैं दिमाग से रोक के, ऐसा ना हो। पहले परख लो, परखने के बाद गड़बड़ ना करो, फिर गड़बड़ करोगे तो महरूम ही हो। फिर तफवीज करो, जिस तरह वो चलाए वैसे चलो। वैसे नहीं कह रहा, मेरे सामने ऐसे वाक्यात आए, कुछ लोग खान का ही जिक्र बताया हो तो नहीं करते, किताबों में वजीफा पढ़ लिया वो शुरू कर दिया, किसी बयान में सुन लिया वो वजीफा शुरू कर दिया, इससे फायदा नहीं होगा। जो शेख ने बताया वो करना है बस, उसके अलावा कोई अगर आपको चीज़ कहीं पसंद आई तो मशवरा करो। शेख बताया कि पढ़ो ना पढ़ो, इतना पढ़ो ऐसे पढ़ो, फिर वो शेख की तवज्जो में उसमें शामिल आ। अपनी मर्जी से वज़ायफ़ अख्तियार करना ठीक नहीं, समझ आई। इसलिए अपने ख्याल को अपनी राय को छोड़ेंगे तो फायदा हो, क्यों नहीं। अल्लाह, अपनी तजवीजों को छोड़ दो फिर फैज होगा। हज़रत प्रताप मौलाना अहमद साहब प्रताप गढ़ी एक बुजुर्ग गुजरे, उनका एक शेर याद आया, कहो तो सुना दो, अगर जी मेरा तरन्नम नहीं है, शेर वैसे ठीक है, महमूद कादरी की तरह तरन्नम नहीं है। तो जिस बार तुम उबर आते हो सुबहाना सुबहाना कहते हो, पहला तरन्नम नहीं, शेर ठीक है वैसे। वो फरमाते हैं जिस राह को हम तजवीज करें अपनी मर्जी से कि यूं कर लो यूं कर लो यूं कर लो, जिस राह को हम तजवीज करें उस राह को मुश्किल देखा है, जिस राह से वो ले जाते हैं उस राह को असहल देखा है। असहल का मतलब बहुत सूरत वाला, जिस रस्तों को तजवीज करते हो मुश्किल आते पड़ो, कहीं गड़े भी करो, कहीं मालूमी का शिकार हो जाओ, कहीं नुकसान हो जाएगा। जिस राह से वो ले जाते हैं उस राह को सहल तरीन देखा है। शायद अपने मुरीद को अगर बुरी तफवीज सही मनन कर चुका हो, वो उंगली के पकड़कर बहुत करीबी रास्ते से अल्लाह तक पहुंचाता है, बशर्ते के अपने आप को पेश किया हुआ हो, गड़बड़ खाता ना हो। अल्लाह पाक मुझे भी आपको भी इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अपनी राह को अपने ख्याल को अपनी तजवीज़ों को बसे पुश्त कहकर जो शेख कहे, जहाँ भी किसी का ताल्लुक है अपने शेख, एक बात और कह दो अल्लाह, अपने शेख के अलावा किसी और शेख के पास गए आप। कुछ लोग मुझसे पूछते हैं जी हम अपने इलाके में रहते हैं, फलां बुजुर्ग यहाँ रहते हैं, जिक्र कराते हैं, हमें जाए या ना जाए, उसके लिए कसूर याद रखो। दूसरे बुजुर्गों के पास जाने के बाद 3 बातों का अगर इंतजाम किया जाए तो नुकसान नहीं होगा, यानी जाओ तो उनमें 3 बातों का इंतजाम करो। एक बात यह है वहाँ जाकर जिक्र करो, लेकिन उनके जिक्र में मुखिल न बनो। मसलन वो ऐसा जिक्र करने वाले, उनकी माफ़ी लगी हुई है, वो ऐसा करते हैं बराबर बैठे हैं, तुम ऊंची आवाज दरबे लगाना शुरू कर दो, ऐसे न करो। करो जिक्र वही जो अपने शहर का है, जिक्र वही करो जो अपने शहर का है, लेकिन इस तौर पर करो कि उनके काम में उनकी मजलिस में खल अंदाज न बने। और सुन रहे हैं जी, बस दिल्ली रहमतुल्लाह से बात सुनी है, जिगर लोग भी लिखते हैं कि कुछ लोग अपने पीर को तो बहुत कुछ मानते हैं,
दूसरे पीरों की बेअदबी करते हैं। ये शख्स भी कभी कामयाब नहीं होगा, हमेशा मालूम रहे। इसलिए कुरान हदीस में अल्लाह वालों के अदब करने का जिक्र है। ये नहीं कि अपने पीर ही का अदब करो, अल्लाह वाला जो भी हो, अपना पीर भी हो सकता है, दूसरे मशाइख भी हो सकते हैं। हर अल्लाह वाले का अदब जरूरी है, वहाँ ताल्लुक ना भी हो, वो समझ रहे हैं। फरमाया बहुत से लोग इस वजह से बाहर रह गए कि अपने पीर को तो बड़ा कहते रहे और दूसरे लोगों की बेअदबी करते रहे, तो अल्लाह वालों की बेअदबी खतरनाक अंजाम तक पहुँचाती है, खा उनसे हमारा ताल्लुक हो या ना हो। इसलिए अदब तकरीम ताजीम हर जरूरी करो, इसलिए वहाँ जाकर उनके काम में मुखिल ना हो, अपना जिक्र करो ला इल्लाह इल्लल्लाह का, जिक्र करो इल्लल्लाह का, जिक्र लाइस्ता करो, समझ आई बात। तो एक शर्त यह कि जिक्र वहाँ अपना ही किया जाए, लेकिन इस तरह कि उनके काम में खलनंदाज ना बने, उनकी तकलीफ का जरिया ना बने। दूसरी बात यह है कि अपनी इस्लाह के लिए अपने हालात का बताना, मेरे जिक्र की ये हालत है, मेरे दिल की ये हालत है, मेरी दिमागों की ये हालत है, ये दीनी हालात का बताना, ये सिर्फ अपने शेख से होना चाहिए, दूसरों से नहीं होना चाहिए। समझ गए, हिदायत लेना, हालात का बताना, ये अपने मुर्शिद से होता है, दूसरों से नहीं। अगर दूसरे से फायदा भी हो किसी तरीके से, दूसरे वक्त नुकसान इससे भी ज़्यादा हो जाएगा याद रखो। इसलिए इसकी पाबंदी करनी चाहिए कि हिदायत इस्लाहत अपने शेख से ली जाए। तीसरी बात यह है कि वहाँ बैठ कर भी फैज की नीयत अपने शेख से करनी चाहिए। कैसे करने चाहिए, ये जो बुजुर्ग मेरे सामने बैठे हैं, अगर ये मेरे शेख नहीं है, इनकी बरकत से मुझे फैज मेरे शेख से आ रहा है। खुद मेरे सारे से वाकई पेश आए, नतीजा तर ऐसा निकला। अल्लाह बाज़ोकात ख्वाब में ये मेरे साथ पेश आया हुआ है, दूसरे बुजुर्ग नजर आते हैं, उनका फैज नजर आता है कि फैज आसानी हो रही है, फैज पहुँच रहे हैं। वो भी अपने शेख का कोई लतीफ़ा मुतशक्कल होकर दूसरे बुजुर्गों की शक्ल में फैज पहुंचाता है, उस फैज को भी शेख का फैज समझा जाए। ऐसे वाक़ पेश आए, तीन बातें मैंने अर्ज की हैं। एक, वहाँ जाकर जिक्र अपना किया जाए इस तौर पर कि हम उनके काम में खलल अंदाज ना हो, उनकी तकलीफ का बायस ना बने। दूसरा है कि हिदायत इस्लाहत अपनी रूहानी हालात शेख को बताया जाए, वहाँ उनको ना बताया जाए, ज़्यारत की जाए, दुआ की जाए बस। तीसरी बात है कि फैज़ की नियत के अपने शेख से की जाए कि मुझे फैज़ मेरे शेख से आ रहा है, इन बुजुर्गों की बरकत से ज़्यादा आ रहा है, उनकी बरकत का तसव्वुर करना चाहिए। लेकिन फैज़ अपने शेख, ये तीन शर्तों के साथ अगर किसी शेख के पास कोई मुरीद गया तो इंशाअल्लाह उसको नुकसान नहीं होगा। वो समझ आ गई, बस करिए। अल्लाह पाक बोले भी आपको भी समय दे इस राज से कि सही असूलों को अख्तियार करने की तौफीक दे। रस्मी बात ये जानी चाहिए कि पैद हो गए, मुरीद हो गए, नाम हो गया, ये काफ़ी नहीं, कुछ करना चाहिए। जिक्र उसका असबाब जो शेख कहते हैं पाबंदी से किए गए, हम हालात रह गए। अस्तानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं सलूक की रह है, ये नाम है इत्तेबा और इत्तला। अपने शेख को अपने रूहानी हालात की इत्तला करो, फिर जो हिदायत मिले उसकी इत्तेबा करो, उसको मानो और अमल करो, फिर इंशाअल्लाह धीरे धीरे इस्लाह होती जाएगी। अगर जो तुम्हें पता भी ना चले क्या हो रहा है, क्यों जी, बच्चा जो पैदा होता है एक दिन में कितना बढ़ता को बता सकता है, लेकिन बढ़ता है कि नहीं, बोलो छोटा बच्चा रोज़ बढ़ता कि नहीं बढ़ता, तो बता सकता है इतना बड़ा है, लेकिन बढ़ता है लेकिन। इसलिए बुजुर्गों की तवज्जो से ध्यान से इस्लाह होती रहती है, बशर्ते कि शर्तें पूरी हो, मेरे असली वक्त में तो इस्लाह होती रहती है, सही होता रहता है, नूर पड़ता रहता है, अगर ते पता न चले। बस बुजुर्ग फसा फरमाते हैं हमारे बुजुर्गों ने हमें रूहानी तवज्जो दी, हमने उनका असर ज़िंदगी के आखिरी हिस्से में महसूस किया। और फरमाते हैं हजरत मुजद्दद अल-फिसामी रहमतुल्लाह अलैह,
अल्लाह। और ये भी ना समझा जाए कि जी नूर अनवार नजर आएंगे, फिश्तों से मुलाकात होगी, पानी पर चल सकेंगे, हवा में उड़ सकेंगे, फिर तरक्की होगी, फिर रूहानियत होगी। सारा गलत किस्सा है। इन चीज़ों का नाम रूहानियत नहीं। किसी बुजुर्ग ने कहा था, मैं उड़ जाता हूँ, मक्खी उड़ जाती है, मक्खी नहीं उड़ती, कब्बे नहीं उड़ते, चिड़िया नहीं उड़ती, ये क्या कमाल है। पानी पर चलता हो, पानी में सारी मछलियाँ चलती हैं, सारी पत्थरें चलती हैं, ये क्या कमाल की बात है। अल्लाह की मोहब्बत, रसूल पाक की मोहब्बत, शरीयत का रंग, दीन की अजमत, ये चीज़ें कमाल की। अल्लाह वो हमें नसीब पा। इससे ये भी समझें कि हम बुजुर्गों की करामा के कायल हैं, हम बुजुर्गों की करामतों के कायल हैं, दूसरों से ज़्यादा भाई करामतें बरहक हैं। कई लोग कहते हैं जी हम बुजुर्ग यहाँ करते हैं, नमाज मदीना पढ़ के आते हैं, इसलिए बच्चों में कभी नहीं आए। एक मुसल्ली का वाक़ गोजरे का वाक़ उसकी बकरी बसर में चली गई। कह रहे बात तो नहीं, बस कह दूँ। बसे वालों ने इतराज किया और कह रहे मोहन साहब देखो बकरी से चली गई, ऐसी कभी आए। अल्लाह तो मैं मस्जिद में इसलिए नहीं आता कि मैं मदीना नमाज पढ़ता हूँ। हम इस चक्करों में नहीं आते, इस धोखे का शिकार नहीं होते। जो ये लोग कहते हैं कि मदीना नमाज पढ़ के मैं कहा करता हूँ, मदीना का खाना अच्छा नहीं, मदीना की बोतलों का मैार हमसे ज़्यादा अच्छा है, वहाँ की सैवना ब्रेंडा जो है ज़्यादा लजीज और ज़्यादा मैारी है। क्यों नहीं? अब जमनों का इंतजाम है, जमनों बहुत बड़ा चीज़ है, मदीना की खजूरें, मदीना की हर शाही नूरानी है, तो खाना वहाँ क्यों नहीं खा के आते? खाना खाने के चौड़े आओ के बैठते, इसलिए कि वहाँ जाए तो खाना खाए। तो झूठ बोले जाते हैं कि हम मदीना गए, लेकिन साथ में बात कह दो, ये मतलब नहीं है कि मदीना जाया नहीं जा सकता। असाली शरीफ की खसौल याद लिखा कि पंजाब में तो लोग ऐसे थे बुजुर्ग यहाँ करते थे नमाज मदीना पढ़ते थे। ऐसा हो सकता है? शेख की कलाम मैंने देखा कई मौलाना ज़करिया की कलाम में कि हिंदुस्तान में कला वाले ऐसे गुजरे हैं, जब मदीना जाने का इरादा किया, ऐसे कपड़ा लिया है, हटाया तो मदीना में बैठे हुए। बतौर करामत के ऐसा हो सकता है, लेकिन ये बंगियों चर्सियों को करामत नसीब नहीं होती। ये अल्लाह रसूल के ताबेदार गुलामों को नसीब होती है। अल्लाह से मोहब्बत करने वाले, रसूल पाक से इश्क रखने वाले, आपकी सुन्नत पर मर मिटने वाले, उन लोगों को अल्लाह नसीब फरमाए। इसी करामत के हम कायल हैं, लेकिन सच्ची बात तो हो रहा बोलो जी जी। इसलिए नमाजों का बहुत एहतमाम करना चाहिए, नमाजें बहुत ज़रूरी है, किसी को माफ नहीं है, कितना बड़ा वली बन जाए। और ऐसे पीर जो नमाजों से रोकते हैं, समझ लो वो जहन्नम की तरफ खेल रहे हैं। या गोजरे के पास एक पीर साहब आए थे, शक्ल से बात अच्छी थी, कुछ लोग उनके बैत हो गए। ये पीर साहब आज जो है गुराही करने के लिए छः महीने के बाद आया करते थे, गुराही करने के लिए आया। और गुराही समझ लो हाड़ी सोनी लेने वास्ते, हाड़ी सोनी। जब दोबारा पीर साहब आए तो उनके मरीज बैत होने के बाद कुछ नमाज पढ़ने लग गए थे। वो देखा कि मेरे मरीज नमाज पढ़ रहे, मुरीदों इकट्ठा कर कहने लगे बेवकूफ हो, तुम अगर नमाज ही पढ़नी सी तो साढ़े पैर होने का की फायदा होया। समझो यारी, जब हमारे बैत हो गए नमाजों की जरूरत नहीं है, बख्शवाना हमारा काम है। कल खुद फंसा हुआ जूतियाँ पड़ रही होगी तो बख्शा बख्शवाएगा लोगों को। पांच वक्त की नमाज फरीजा है, फरीजा। किसी सहाबी को माफ नहीं है, किसी वली को माफ नहीं है, तुझे कैसे माफ हो गई? हुजूर फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पांच वक्त की नमाज पढ़ना इतनी बड़ी चीज है। अल्लाह मियां ने मुझे फरमाया, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि आपकी उम्मत में जो शख्स इन पांच नमाजों का एहतमाम करेगा,
अल्लाह मियां कहते हैं मैं अपनी जिम्मेदारी पर उसे जन्नत में दाखिल करूँ। इसलिए पांच वक्त की नमाज जरूरी है। कलमे के बाद सबसे बड़ा अमल नमाज ही तो है। अल्लाह वक्त तो फिक्र बात लंबी हो रही है, अब थक जाएगी जी। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल किताबे जिंदा को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए।